1 चम्मच सिर्फ इसे पी लो। आपकी किसी भी प्रकार की खाँसी हो, चाहे वो कफ वाली खाँसी हो, सूखी खाँसी हो, आपको इसकी 1 चम्मच पीने से ही आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलने वाले हैं। छोटे बच्चों में बदलते मौसम की वजह से खाँसी हो रही है, जुकाम हो रहा है या खाँसते-खाँसते उनकी छाती बैठ जाती है, कफ जम जाता है, तो ये एक घरेलू नुस्ख़ा मैं आपके लिए लेके आई हूँ, जो इसमें ख़त्म करने के लिए मददगार साबित होगा। आपके घर में कोई भी बड़े-बुज़ुर्ग हैं या बहुत ओल्ड एज में हैं, जिनको कफ़ और खाँसी दोनों ही है, इस बदलते मौसम की वजह से, क्योंकि अभी ठंड आने वाली है, मौसम बदलने के कारण कफ़, खाँसी काफ़ी लोगों को हो रहा है, वायरल फैल रहा है और आप दवाइयाँ ले के भी परेशान हो चुके हैं। तो आप इस नुस्खे को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। वीडियो को ज़रूर ध्यान से देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को विद बेल आइकन सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। दोस्तों, यहाँ पे मैंने ताज़ा नींबू का इस्तेमाल किया है और यहाँ पे मैं अभी फ़िलहाल के लिए एक ही नींबू का इस्तेमाल करके आपको दिखाने वाली हूँ। तो यहाँ पे आप नींबू को इस तरीके से 2 भागों में काट देंगे। दोस्तों, मैं आपको सभी को ये बताना चाहती हूँ कि यहाँ पे नींबू का मैंने इस्तेमाल इसलिए किया है क्योंकि नींबू के इस्तेमाल करने से खाँसी में जो बलगम आता है और आपकी छाती बिल्कुल जम जाती है बलगम से, ये बहुत सहायता करता है बलगम को तोड़ने में और ढीला करने में, जिससे बलगम आसानी से बाहर निकल सकता है। नींबू विटामिन सी से भरपूर होता है, जो एक मजबूत एंटीऑक्सीडेंट है और इम्यून सिस्टम को भी मजबूत करता है। दोस्तों, ये सर्दी जुकाम को फ्लू से लड़ने में बहुत ज़्यादा सहायक है। तो यहाँ पे मैंने नींबू को इस तरीके से 2 भागों में बाँट लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे हमाम दस्ते का इस्तेमाल किया है। यहाँ पे हम कुछ इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल करके एक ऐसा पावरफुल पाउडर बनाने वाले हैं जिससे आपको खांसी, सर्दी, जुकाम सबसे राहत मिलने वाली है। दोस्तों, यहाँ पे मैंने 8 से 10 काली मिर्च का इस्तेमाल किया है। थोड़ा सा यहाँ पे टुकड़ा मैंने दालचीनी का लिया है। उसके बाद मैंने आधा चम्मच यहाँ अजवाइन ली है। इसको हम अच्छे से पीस लेंगे। दोस्तों, मैं आपको बता देती हूँ, काली मिर्च इतनी फ़ायदेमंद होती है कि वो आपके कफ निकालने में बहुत ज़्यादा मददगार होती है और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण भी होते हैं। ये बंद नाक को खोलने का और बलगम को तोड़ने में बहुत मददगार होती है, जिससे आपको सांस लेने में कोई भी परेशानी नहीं होगी। दोस्तों, यहाँ पे मैंने अजवाइन और दालचीनी को अच्छे से पीस लिया है। अजवाइन के इस्तेमाल से अस्थमा और सांस से संबंधित अगर किसी को कोई बीमारी है और ये बदलते मौसम में उसको सांस अच्छे से नहीं आता है, तो अजवाइन यहाँ पे बहुत कारगर साबित हो सकती है। यहाँ पे मैंने पावरफुल पाउडर को अच्छे से पीस लिया है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को विद बेल आइकन सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ये बताना तो बिल्कुल मत भूलिएगा कि आप मेरा ये वीडियो किस शहर की सिटी स्टेट से वॉच कर रहे हैं, जिससे मुझे भी पता चले कि मेरा ये वीडियो कहाँ तक पहुँच पा रहा है। फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरा जो पाउडर है वो रेडी है। उसके बाद हम यहाँ पे एक क्लीन बाउल लेंगे और एक स्ट्रेनर की सहायता से इसको छान लेंगे और जो भी इसका बारीक पाउडर निकलेगा उसका ही हम इस्तेमाल करने वाले हैं आगे की वीडियो में। फ्रेंड्स, यहाँ आपको ही पता है, हर जगह का मौसम अब ठंडा हो रहा है। ठंडे मौसम की वजह से चाहे बड़े हों या छोटे हों, सबको खांसी, जुकाम या छाती में बलगम जमने की शिकायत सबको हो रही है। तो इसके इस्तेमाल करने से आपको इन सब से राहत मिलने वाली है। दोस्तों, वीडियो में बने रहिएगा। आगे वीडियो में मैं आपको एक ऐसा मैजिक नुस्खा बताने वाली हूँ जो बिल्कुल बच्चों के लिए इतनी फ़ायदेमंद है, इतनी मददगार है कि आप लोग भी मुझे आके कमेंट करके बोलेंगे कि सच में ये जो नुस्खा आपने बताया है ये बहुत ही ज़्यादा मददगार है, क्योंकि मैं भी वो नुस्खा अपने बच्चों के लिए यूज़ करती हूँ। दोस्तों, यहाँ पे हमारा जो बारीक पाउडर निकल चुका है छान के, उसके बाद मैंने यहाँ पे आधा चम्मच जो है यहाँ पे काला नमक ऐड कर दिया और उसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। दोस्तों, यहाँ पे हमने जितने भी इंग्रेडिएंट्स लिए थे वो सब आपस में अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। यहाँ पे हम नींबू को फोक की सहायता से इस तरीके से होल करेंगे। ये जो पाउडर है ना, वो हम आपको आगे बताएंगे कि हम नींबू पे इसका कैसे इस्तेमाल करेंगे। ये दोनों मिलके एक ऐसा पावरफुल नुस्खा बनने वाला है, ऐसा जादुई नुस्खा बनने वाला है जिससे आपकी सर्दी, खांसी, जुकाम सब कुछ कोसों दूर भागने वाली है। दोस्तों, यहाँ पे हमने अच्छे से फोक की सहायता से नींबू में होल कर लिया है। उसके बाद जो पाउडर है उसको हम इस तरीके से नींबू के ऊपर लगा देंगे। मैंने
पाउडर भी उतना ही बनाया था जितना मेरे को आज के लिए इस्तेमाल करना था, क्योंकि घर में बच्चों को भी सर्दी जुकाम हो रखा है, मुझे भी थोड़ा सा कोल्ड कफ हो रखा था, तो मैंने पहले ये इस्तेमाल किया था, उसके बाद मैंने आपसे ये रेमेडी शेयर की है। इस नुस्खे से मुझे बहुत ज़्यादा आराम मिला था, तो इसलिए मैंने आपसे ये वीडियो शेयर किया है। अगर आप भी खांसी जुकाम सर्दी से जूझ रहे हैं या परेशान हैं, आपकी नाक बंद है, तो आप ये नुस्खा ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको 100% इसका फ़ायदा मिलने वाला है। सो दोस्तों, मैंने आपको ये भी बताया था कि आगे वीडियो में मैं आपको एक ऐसा मैजिक नुस्खा बताने वाली हूँ जो 2 सेकंड के अंदर तैयार हो जाएगा और बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट है सर्दी खांसी जुकाम के लिए, उनको कभी भी कफ की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। सो दोस्तों, यहाँ पे नींबू रेडी है मैजिकल पाउडर के साथ। सो यहाँ पे मैंने एक जाली ली है, इस जाली के ऊपर आमतौर पे हम बैंगन भूनते हैं भरता बनाने के लिए, और आसानी से हर किसी की किचन पे मिल जाती है। सो यहाँ पे जो हमने जो नींबू को 2 हिस्सों में काटा था और उसके ऊपर मैजिकल अपना पाउडर लगाया था, उसको हम इस तरीके से कम आंच में भून लेंगे। 2 से 3 मिनट तक हम इसको इस तरीके से कम आंच के ऊपर भून लेंगे, जिससे ये अच्छे से जो है दोनों की प्रॉपर्टीज़, जो भी हमने इंग्रेडिएंट्स लिए थे उसको जो पीसा था, उसकी प्रॉपर्टीज़ जितनी भी प्रॉपर्टीज़ हैं वो नींबू के रस के साथ बहुत अच्छे से घुल जाएं, बहुत अच्छे से पक जाए। इसलिए हम इसको यहाँ पे 2 मिनट के लिए गैस पे रखेंगे, जिससे सब की प्रॉपर्टीज़ आपस में मिलकर एक ऐसा जादुई सिरप बने जिससे आपकी खांसी कोसों दूर हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने कम आंच में इनको अच्छे से भून लिया है। दोस्तों, जैसे जैसे मैं वीडियो में प्रोसेस कर रही हूँ, आप लोगों को भी उसी तरीके से प्रोसेस करना है, तभी आपको अच्छे बेनिफिट्स मिलेंगे, सर्दी खांसी जुकाम से, सांस की प्रॉब्लम से छुटकारा मिलेगा। आपको इस नुस्खे से बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है। आप इस नुस्खे को बच्चों के साथ शेयर कर सकते हैं, बड़ों के साथ शेयर कर सकते हैं, बड़े बुजुर्ग के साथ शेयर कर सकते हैं, सबको ही इक्वली फ़ायदा मिलने वाला है इस नुस्खे से। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे जो है नींबू वो अच्छे से पक गए हैं, और यहाँ पे मैंने चिमटे की सहायता से इसको अलग से प्लेट में कर लिया है। आप हाथ से बिल्कुल मत उठाइएगा, क्योंकि नींबू अभी गर्म है, कभी हाथ भी जल सकता है, तो इस चीज़ की सावधानी बिल्कुल बरतिएगा। तो यहाँ पे मैंने चिमटे की सहायता से इसको अलग से एक प्लेट में कर लिया है। सो दोस्तों, यहाँ पे जो है नींबू अच्छे से पक गया है, और हमने जो मैजिक पाउडर बनाया था सारे इंग्रेडिएंट्स को यूज़ करके, उसके ऊपर हमने जो नींबू के ऊपर लगाया था, आपस में ये सब अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हमने एक क्लीन बाउल ले लिया है। उसके बाद हम लेंगे शहद, जी हाँ, हनी। शहद में एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में पाया जाता है। शहद जो है गले की खराश, खांसी में बहुत ज़्यादा राहत दिलाता है, और अगर आप खांस खांस के थक गए हैं या आपकी छाती दुखने लग गई है, फेफड़े भी दुखने लग गए हैं, तो अगर आप शहद में इसको मिलाकर अगर आप 1 चम्मच भी ले लेंगे ना, तो आपकी खांसी बिल्कुल दूर हो जाएगी, बिल्कुल भी खांसी आपको बार बार नहीं आएगी। सो यहाँ पे जो भी हम ये जो हमारा नींबू था उसको हमने अच्छे से इसमें निचोड़ दिया है। इसकी जितनी भी प्रॉपर्टीज़ थी, नींबू की प्रॉपर्टीज़ थी, जो हमारा मैजिकल पाउडर था उसकी प्रॉपर्टीज़ थी, उसको हम साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, जो घर के बड़े बुजुर्ग होते हैं वो घरेलू नुस्खे ज़्यादा प्रयोग में लाते हैं, जिससे उनको फ़ायदा भी मिलता है और उनके लिए आसान भी होता है बनाने के लिए, और ये दवाई से ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो यहाँ पे हमने एक ऐसा नुस्खा बनाया है जो बड़े बुजुर्ग भी बहुत अच्छे से यूज़ करते हैं, और आप देख सकते हैं ये भी एक सिरप की तरह काम करेगा। इनफैक्ट सिरप से ज़्यादा ये काम करेगा, गारंटीड है कि आपकी खांसी जुकाम सर्दी सब कुछ इसको पीने से, 1 चम्मच पीने से सब कुछ दूर हो जाएगा। दोस्तों, आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सो दोस्तों, अब बारी है मेरे एक मैजिकल शॉर्ट नुस्खे की, जो कि मैं अपने बच्चों के लिए भी यूज़ करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक चकला ले लिया है, जो कि मैं आमतौर पर रोटी बनाने के लिए यूज़ करती हूँ। उसकी बैक साइड में इस तरीके का डिज़ाइन होता है। यहाँ पे मैंने एक जायफल यानी कि सुपारी ले ली है, और उसका पेस्ट बना के उसमें एक ऐसी चीज़ मिलाऊंगी जिससे आपके बच्चे की खांसी जुकाम और ये कहते बलगम जमा हुआ था वो तुरंत मोशन के थ्रू भी निकल जाता है। बिल्कुल ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा अगर आपके घर में छोटा बच्चा है। तो यहाँ पे मैंने जायफल को आधा चम्मच पानी डाल के इस तरीके से पेस्ट बना लूँगी। ये जो पेस्ट है ना, ये बच्चे की बॉडी में थोड़ी गर्माहट भी देगा। अब आने वाली सर्दियाँ हैं, तो सर्दी में सभी बच्चे, स्टार्टिंग की सर्दी में सभी बच्चे बीमार पड़ जाते हैं, और जाती हुई सर्दी में सभी बच्चे बीमार पड़ जाते हैं। तो जैसे ही मौसम चेंज होता है, बच्चों को खांसी जुकाम लगा ही रहता है। सो दोस्तों, यहाँ पे मैंने इसका पेस्ट बना के इस तरीके से चम्मच में ले लिया है, और यहाँ पे मैंने बहुत कम ही पीसा है। और यहाँ पे मैं एक मैजिकल, जो कि हमारा शहद है, जो कि खांसी में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, इस तरीके से मैं मिलाकर अपने बच्चों को देती हूँ।
मेरे दोनों ट्विन्स को बहुत फ़ायदा मिलता है इस नुस्खे से। आपके घर में भी अगर छोटे बच्चे हैं तो इस नुस्खे को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये बहुत जल्दी बन जाता है और बच्चों को भी बहुत ज़्यादा असरदार होता है। सो दोस्तों, मैं अपनी वीडियो को करती हूँ एंड। आप इस नुस्खे को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बड़े बुजुर्ग के साथ ट्राई कीजिएगा, छोटे बच्चों के साथ तो बिल्कुल ये नुस्खा ट्राई कीजिएगा और बताइएगा कि आपको मेरा ये नुस्खा कैसा लगता है। मिलते हैं अपने नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय।